ओए राजू, ये देख मेरी नई सुपर कार। अरे वाह, बहुत ही बढ़िया है, पर इसे धीरे चलाना यार। कोई डरपोक ही होगा जो इसे धीरे चलाएगा। मैं तो इसे फुल स्पीड में चलाऊंगा। ये कितनी खतरनाक कार है, इसे तो मैं मजे से चलाऊंगा। अरे यार, मेरी तो गर्दन ही टूट गई। राजू ने सही कहा था। अरे भाई, तू बाद में इसे धीरे चलाना। अभी तो मैंने जैसे भी बुलाया है इस गड्ढे को बंद करने के लिए। श्यामू भाई, मैंने गड्ढा तो बंद कर दिया। अब आप धीरे से चलाना अपनी सुपर कार। ओके, मैं तो चला।